इको देखो ये ट्रायल मर रहा हूँ इको। इसमें शाकअप जरा साउंडिंग कच्चे रोड में तो धड़ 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 साउंड आ रहा और स्टीयरिंग बॉक्स में भी साउंड है। लेफ्ट साइड स्टीयरिंग बॉक्स में साउंड आ रहा। ये खोल को पूरा दिखाता हूँ क्या होगा है। फुल वीडियो देखो, स्किप करो ना को, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो। तुम्हारी सपोर्ट हमारे साथ में रखे। हेलो फ्रेंड्स, देखो ये इको का शॉक अब्जर शेक है। ये ऐसा शेक करे तो शॉक अब्जर ऊपर माउंटिंग शेक हो रहा। देखो ये, और इसका स्टीयरिंग बॉक्स रैक शेक है। देखो स्टीयरिंग बॉक्स रैक इधर बुशा था, ये बुश पूरा जागो है। देखो ये भी इधर का शॉक अब्जर है। ये ऊपर शॉक अब्जर ऐसा हले तो ऐसा हलना नहीं। शॉक अब्जर ये ऊपर माउंटिंग शेक है, ये इधर की भी। और स्टीयरिंग बॉक्स दो शॉक अब्जर और इसके ब्रेक पेड़ा पूरे जाको ही है। ब्रेक पेड़ा पूरे घट गई हैं। ब्रेक पेड़ा डालना, शॉक अब्जर माउंटिंग डालना, स्टीयरिंग बॉक्स कम कराना, इतना सस्पेंशन का काम है इसमें इको में। शॉक अब्जर का शेक हो रहा है, दिख रहा शेक हो रहा सा उधर। इधर का शेक फुल ये ऊपर शॉक अब्जर है, दिख रहा। छोड़ो। तो फ्रेंड्स इसका स्टीयरिंग बॉक्स खोल को ही हो गया है। स्टीयरिंग बॉक्स फुल वोरल कराना है। लेथ को देखो पूरा वोरल कराता हूँ क्योंकि तो रैक गज्जा को है। पूरा लेथ को देखो वोरल कराता हूँ। देखो इसमें जैन स्टार आता ना, ये जैन स्टार फुल जागो है। ये इसमें जैन स्टार के बोल्ट ऑन लूज हो जाएगा। ऐसा गाड़ी चला को 2 जैन स्टार में जागो है। ये क्या करना है, इसे लेथ को देखो रेडी होती है। रेडी नहीं हुए तो 2 जैन स्टार में नए ला को डालना है। इसे नए ला को डाले तो काम सक्सेस होता। और इसमें मेन क्या है तो कच्चे रोड में ज़्यादा भागती गाड़ी है। कच्चे रोड में ज़्यादा भागती ना, उसके वजह से इसके जैन स्टार चल गई, शॉक अब्जर चल गई, स्टीयरिंग बॉक्स साउंडा को है। और इसमें रिसेंट बैलेंसर और बुशा पूरा चेंज कर गो ही। ये चेंज करे के बाद में लाइट से साउंड टिका, वो अच्छा सक्सेस होगा। वो सक्सेस होने के बाद में ये काम को आगो है। इसमें कॉलम के बुशा और कॉलम के स्टारा 2, और इसमें 2 शॉक अब्जर और स्टीयरिंग बॉक्स, ये इतना काम करे तो काम सक्सेस होता है। इसमें फुल वीडियो देखो, स्किप करो ना को, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो। तुम्हारी सपोर्ट हमारे साथ में रहता है। देखो ये पूरा 2 भी A to Z खोल को दलाता हूँ। ये दला को काम पूरा सक्सेस होता। ऊपर का भी मेन ऊपर का जैन स्टार आता ना, इसमें ज़्यादा जागो है। ऊपर का जैन स्टार का बोल्ट लूज़ होगा था, लूज़ हो जाको ज़्यादा जागो है। और 2 जैन स्टार में दलाता हूँ। इसमें 2 जैन स्टार में दलाया तो काम सक्सेस होता। ये मंगा को दला डालता हूँ जैन स्टार। फुल वीडियो देखो। देखो फ्रेंड्स ये शॉक अब्जर देखो, ऑब्जर्व करो कितना साउंड है। देखो ये क्या शेक है ये, ठीक है। तो ऊपर की माउंटिंग आ जाको ही है। इधर का लेफ्ट साइड का माउंटिंग और राइट साइड का माउंटिंग खोल को दिखाता हूँ। देखो ये देखो ये राइट साइड का माउंटिंग, ये 2 माउंटिंग हम जाको ही। शॉक अब्जर हम खोल रहा हूँ, सान में दिखाता हूँ। इसमें कैसा माउंटिंग शेक आता सो सान में दिखाता हूँ। A to Z फुल वीडियो देखो, स्किप करो ना को, स्किप करे समझ में आता नहीं। ये शेक कर को खोल को तुम ना, ये शेक कर को दिखाता हूँ। और हमारे इको के बल्ला के वीडियोस डाल को ही मैं तुम्हारे वायरिंग कैसा ये करना, क्या मिसिंग फॉल्ट, बाद में पिकअप क्लेजा को था को एक मैकेनिक बोल को थे, वो वीडियो भी बना के खाली वायरिंग फॉल्ट थी उसमें, वो वीडियो भी जाको देख मालूम होता। देखो ये शॉक अब्जर सान में खोल रहा। देखो ये सान में खोल को शेक कर को दिखाता हूँ कितना शेक है, कैसा है, पूरा A to Z दिखाता हूँ। और इसमें ये पाइप आता है, पाइप को लाक पेट कर था, देख को क्लीन से करना है। क्लिप को मालूम नहीं सका वैसा घसीटने जाना नहीं है, क्लीन से निकालना। और ऊपर इसमें देखो कितना शेक है। देखो ये ऊपर का माउंटिंग आता ना, वो माउंटिंग का 2 माउंटिंग हम जागो ही। लेफ्ट राइट शॉक अब्जर फ्रंट के तो माउंटिंग आ जागो ही। स्टीयरिंग बॉक्स में साउंड है। देखो ये 14 के 2 नेटा आती ऊपर। शॉक अब्जर खोलने 14 के 2 नेटा आती, वो नेटा खोले तो शॉक अब्जर बाहर निकलता। देखो वो साइड भी 2 14 के नेटा खोले तो पूरे शॉक अब्जर हम बाहर आती। देखो ऐसा बाहर काट को शॉक अब्जर, ये ऑब्जर्व करो कितना शेक है। देखो ये माउंटिंग के अंदर बुशकिट आता, वो बुशकिट चल गया इसमें। बुशकिट डाले तो ये पूरा क्लियर हुआ था।
ये माउंटिंग कैप डालने की ज़रूरत नहीं, बुशकिट डाले तो शॉक अब्जर्वर बुशकिट डाले तो क्लियर हुआ था। 2 साइड का भी शॉक अब्जर्वर के बुशकिट डालना और स्टेयरिंग बॉक्स ओरल कराना है। देखो पूरा क्लीन से काम होको है। शॉक अब्जर्वर के बुशकिट डाल को ही और स्टेयरिंग बॉक्स ओरल कराई हुई है। देखो अब रत्ती शेक नहीं है, हाँ क्लीन से देखो एक ज़र्रा शेक नहीं है, देखो इधर का भी शेक नहीं है। और स्टेयरिंग बॉक्स देखो है पूरा A to Z काम होगा है। स्टेयरिंग बॉक्स का भी रत्ती भी शेक नहीं है। स्टेयरिंग बॉक्स सक्सेस होगा है। फिट कर को ट्रायल मारता हूँ गाड़ी। देखो यहाँ पूरा A to Z पाक बुशकिट पाक धोगी को पूरा फिट कर को और स्टेयरिंग बॉक्स पूरा ओवरऑल कर को स्टेयरिंग बॉक्स भी फिटिंग होगा है। देखो गाड़ी को पूरा A to Z चढ़ाई हूँ पूरा। अब तुमना शॉक अब्जर्वर चढ़ा को ही हूँ और स्टेयरिंग बॉक्स चढ़ा को ही हूँ। पूरी फिटिंग कर लेता हूँ। फिटिंग कर ले को ट्रायल मारता हूँ। ट्रायल मार को दिखाता हूँ कैसा पूरा A to Z फुल वीडियो देखो। स्किप करो ना को, स्किप करे समझ में नहीं आता, लास्ट तक का वीडियो देखो। इधर का पूरा क्लीन से वॉश कर को फिट करी हूँ पूरा। ये कई को तो टोटल बॉडी स्प्रे तुम ना रेस्ट अप नहीं तो टोटल बॉडी स्प्रे मार ले को फिटिंग करना। बोल्टा फ्री जाती नहीं तो टाइट जाती, बोल्टा बाकी सब फ्री जाती। ये साइड को भी स्प्रे मारना, स्प्रे मार को नीचे नेटा डालना, ऐसा क्लीन से स्प्रे मारना। ऐसा स्प्रे मार को नेटा डाले तो क्या होता फ्री जाती नेटा, खोलते स्टम्प भी आसान होता खोलने और फिटिंग भी अच्छा टाइट होती है, नहीं तो फिटिंग नहीं होता। देखो कितना फ्री जा रही है। हाथ में पूरा नेट एंडिंग तक हाथ में चल जाता। स्प्रे रेस्ट स्टॉप आता, रेस्ट स्टॉप मार ले को क्लीन कर ले को फिटिंग करना है। जो इधर का और तुम्हारा पूरा फिटिंग होगा है। A to Z पूरा फिटिंग होगा है। स्टेयरिंग पे देखो दिखाता हूँ। स्टेयरिंग एक रत्ती शेक नहीं है स्टेयरिंग। अब रत्ती शेक नहीं है। चलो ट्रायल देंगे। मैं ट्रायल मार रहा हूँ गाड़ी। अब चलाने फुल मज़ा आ रहा गाड़ी चलाने, इतना स्मूथ होगा है। एक रत्ती सवन गिवन क्या भी नहीं है गाड़ी में। अब शॉक अब्जर्वर का पूरा काम सक्सेस हो गया है। स्टेयरिंग बॉक्स का भी काम सक्सेस हो गया है। देखो स्टेयरिंग मार रहा हूँ, फिरा रहा हूँ। स्टेयरिंग पूरा A to Z कंप्लीट हो गया है फुल। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो। तुम्हारी सपोर्ट हमारे साथ में रहते। अस्सलाम वालेकुम।